ये नज़ारा बेहद दिल दहलाने वाला है। कुल्लू जिले के नीरमंड क्षेत्र में जाऊं सीनियर सेकेंडरी स्कूल के शिक्षकों का अपनी ड्यूटी के प्रति समर्पण सच में सराहनीय है। कुरपन खड्ड को पार करते हुए वे हर दिन अपनी जान जोखिम में डालकर स्कूल पहुंच रहे हैं। यह स्थिति दिखाती है कि कैसे कुछ शिक्षक अपनी जिम्मेवारी को कितनी गंभीरता से लेते हैं, भले ही रास्ता कितना भी खतरनाक क्यों न हो। उनका यह जज्बा और वफादारी बाकी लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत है।